भाई ये देखो भाई, जिमनी है अपने ऑफ रोडिंग अवतार में। ये देखो ना कितनी जबरदस्त लग रही है, और कैसे प्लेटफॉर्म पे इसको खड़ा कर रखा है। ये देखो पहाड़ पत्थर पे। उसके अलावा आगे देखोगे आपको इस पे टोइंग रोप लगी हुई है। ऊपर की तरफ वो लगे हुए हैं, साइड जो है टैंक्स लगे हुए हैं, और इसका कलर जो है पूरा खाकी में है। और देख लो भाई, जिमनी 4x4, जो लोग जिमनी को हल्के में लेते हैं ना, ये देखो भाई कितनी जबरदस्त लग रही है। उसके अलावा काफी बढ़िया चीज है, और इसके बराबर में खड़ी है ये ग्रैंड विटारा। और देख लो भाई कैसी लग रही है। बाकी ऐसी वीडियोस के कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, और ऐसी वीडियोस के लिए हमें फॉलो भी कर लो।